सब? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। आज मैं एक नई रेसिपी के साथ हाजिर हूँ आप लोगों के सामने। आज मैं बना रही हूँ चिकन वेजिटेबल स्पैगेटी, जो हर घर में बहुत शौक से खाई जाती है। हमारे घर में भी बहुत शौक से खाई जाती है। चलिए रेसिपी की तरफ चलते हैं। सबसे पहले मैंने एक पतीली में पानी बॉयल होने के लिए रख दिया है। स्पैगेटी ले लिए, इन्हें हाफ कर लूँगी मैं। थोड़ा सा नमक ऐड कर दूंगी और जो मैंने स्पैगेटी साफ कर ली थी उन्हें बॉईल कर दूंगी। स्पैगेटी बनाने के लिए मुझे जिन चीज़ों की ज़रूरत है चलिए देखते हैं। सबसे पहले मैंने गाजर, बंद गोभी और शिमला मिर्च ले लिया, बारीक चॉप कर लिया है। 1 टेबल स्पून कुटी लाल मिर्च, 1 टेबल स्पून पिसी लाल मिर्च, हाफ टेबल स्पून हल्दी, हाफ टेबल स्पून नमक, थोड़ी सी काली मिर्च और 1 टेबल स्पून लहसुन अदरक का पेस्ट ले लिया। थोड़ा सा मैंने सिरका ले लिया है, चिली सॉस और सोया सॉस ले लिया है 2 टेबल स्पून। चिकन ले लिया है मैंने, स्क्रेप कर लिया है। हाफ प्याज ले लिया है मैंने, इसे कट कर लिया है बारीक। स्पैगेटी तो हमारी बॉईल हो चुकी है। चलिए अब हम इसका मसाला तैयार करते हैं। सबसे पहले मैंने कढ़ाई में 2 टेबल स्पून ऑयल ऐड कर दिया है। इसमें लहसुन अदरक ऐड करूँगी, भुनाई कर लूँगी। अब इसमें मैं चिकन ऐड कर दूँगी। चिकन को अच्छी तरह से फ्राई कर लूँगी ताकि इसका कलर चेंज हो जाए। चिकन हमारा फ्राई हो चुका है। अब मैंने टमाटर की प्यूरी बना ली थी, अब मैं इसमें टमाटर की प्यूरी ऐड कर दूँगी। इसमें अपने सारे मसाले ऐड कर दूँगी जो मैंने लिए थे। चिली सॉस, सोया सॉस, सिरका सब ऐड कर दूँगी मैं इसमें। प्याज ऐड कर दूँगी। अब इसे अच्छी तरह से इसकी भुनाई कर लूँगी। ये आप देख सकते हैं भुनाई हो चुकी है। मैं इसमें अब अपने वेजिटेबल्स ऐड कर दूँगी जो मैंने लिए थे। 1 टेबल स्पून केचप ऐड कर दूँगी। थोड़ा सा पानी ऐड कर दूँगी ताकि वेजिटेबल्स जो है वो अच्छी तरह से गल जाएँ। देखिए तैयार हो चुका है। अब मैं इसमें स्पैगेटी ऐड कर दूंगी। इसे मैं मिक्स कर दूंगी। स्पैगेटी हमारी मिक्स हो चुकी है, बहुत मज़ेदार बनी है। आप लोग इसे ट्राई कीजिएगा। तैयार है चिकन वेजिटेबल स्पैगेटी। आप लोग जरूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा कैसी लगी आपको मेरी यह रेसिपी। बहुत मज़ेदार बनी है, आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा। उम्मीद करते हैं आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई होगी। पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा, इससे मेरी हर आने वाली वीडियो का पहले नोटिफिकेशन आपको मिलेगा। और मज़ेदार रेसिपीज़ के लिए मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करें। इंस्टाग्राम का लिंक मैंने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। इंशाल्लाह मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।